Bismillahirrahmanirrahim. In cardiovascular system, we are going to start the heart sounds and with the pathology of the heart sounds. Bismillahirrahmanirrahim. Sorry. And the heart sounds. Normal physiological heart sounds are the S1 and S2, and there is S3 heart sound can be some patients and some physiological persons, and S4 is a pathological heart sound, purely pathological heart sound. ठीक है. And then the first heart sound is heard due to the closure of the heart sounds also always produces due to closure of the valves, not opening of the valves. Okay. And the first heart sound is produced due to closure of the mitral and tricuspid valve. Tricuspid valve closure. And the second heart sound is produced due to the aortic and pulmonary valve closure. The third heart sound is produced due to the rapid ventricular filling phase. Okay? It is produced during a rapid ventricular filling phase and due to the rapid rushing blood flow. Rapid rushing blood flow from atria is suddenly decelerated by ventricle when it reaches its elastic limit. Okay. And the fourth heart sound, okay, the fourth heart sound is produced by forceful atrial contraction. Forceful atrial contraction. Contraction against non-compliant ventricle. हम करते हैं कि जो है फर्स्ट हार्ट साउंड जो है ना उसकी पैथोलॉजी क्या है. ठीक है. फर्स्ट हार्ट साउंड जो है वो है वैसे नॉर्मल फिजियोलॉजिकल साउंड, लेकिन जो फर्स्ट हार्ट साउंड की पैथोलॉजीज ये हैं कि दिस इज़ लाउडेस्ट. किस टाइम लाउडेस्ट होंगे. ठीक है. अगर पेशेंट को माइट्रल स्टेनोसिस हो या उनकी हाइपर डायनेमिक सर्कुलेशन हो. किस चीज़ में हाइपर डायनेमिक सर्कुलेशन होती है. एनीमिया में, प्रेगनेंसी में एंड थायरोटॉक्सिकोसिस. Now we are going to study about the second heart sound. Splitting of the heart. Now we are going to study about the S2. S2 heart sound is normally produced during aortic or pulmonary closure, but this heart sound closure of them occurs at the end of the systole. The first heart sound S1 occurs at the S1 heart sound as occurs during a isovolumetric contraction. Just before the isovolumetric contraction, mitral valve closed and isovolumetric contractions started and produce. जिस टाइम पे सबसे हाईएस्ट प्रेशर प्रोड्यूस होती हैं और इस टाइम पे सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ऑक्सीजन कंजप्शन होगी. ठीक है. तो जो फर्स्ट हार्ट साउंड है इसकी ये है कि ये सुनाई देते हैं ऑन सेट ऑफ द सिस्टोल. अगर हम इसको डायग्राम से समझेंगे ना तो इसमें ये आएगा कि जो
कि हम दोनों को कंपेयर करेंगे ना, तो एक आ जाता है कि इसमें लेफ़्ट वेंट्रिकुलर प्रेशर ले लेंगे और ये है लेफ़्ट वेंट्रिकुलर वॉल्यूम, ठीक है। अब इसमें इस टाइम जब हम लेते हैं ना, तो हमने कहा था कि पहले जो है सबसे पहले फर्स्ट में इस पॉइंट से अगर मैं स्टार्ट करूं तो आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड स्टार्ट होती है, जिसमें होती है कि प्रेशर बहुत ही हाई होता है लेकिन वॉल्यूम कोई चेंज नहीं आ रहा। देखो प्रेशर ऊपर की तरफ तो जा रहा है लेकिन वॉल्यूम उसी पॉइंट पे ही है जो पहले से फिल्ड था। तो फिर उसके बाद इस टाइम पे S1 हार्ट साउंड तब सुनाई देती है जब माइट्रल वेल्व इस टाइम पे क्लोज्ड है, ठीक है। अगर हमारे पास ये है एक हार्ट और इसी हार्ट में ये इसके एट्रियम्स, दीज आर वेंट्रिकल्स। अब इसमें एट्रियम और वेंट्रिकल्स में ना ये जो है माइट्रल, ये है ट्राइकस्पिड। इन दो वेल्व के क्लोजर की वजह से इसके और ये है माइट्रल और ये है ट्राइकस्पिड, इन दो वेल्व के क्लोजर से ही फर्स्ट हार्ट साउंड बनते हैं। तो ये दोनों वेव जो है ना, ये वेल्व और ये वेव ये क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जब माइट्रल क्लोज होगा, ठीक है, तो इस टाइम पे फिर हार्ट जो है ना वो अपने वॉल्स में सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन प्रोड्यूस करते हैं और सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन कंजप्शन भी यहाँ पर होगी। तो वॉल्यूम चेंज तो नहीं होगा लेकिन इसके अंदर जो ब्लड है ना, वो ब्लड जो है उसका वॉल्यूम उतना ही रहेगा जितना उसका ब्लड का वॉल्यूम है, ठीक है। एंड दिस इज़ आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। अब आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के बाद उसमें इतनी ज़्यादा प्रेशर्स प्रोड्यूस हो गया कि उसने एओर्टिक और पल्मोनरी वेल्व को ओपन कर दिया। तो इस पॉइंट पे एओर्टिक और पल्मोनरी वेल्व्स ओपन हो जाएंगे, ठीक है। एओर्टिक वेल्व ओपन, जब ये ओपन हो जाएंगे तो फिर उसके बाद फर्दर जैसे एओर्टिक वेल्व ओपन होंगे, अब वॉल्यूम जो है ना, प्रेशर भी इंक्रीज़ होगा, फर्दर कॉन्ट्रैक्शन, लेकिन वॉल्यूम भी अब चेंज होगा, थोड़े से डिक्रीज़ होने की तरफ आ रहा है, ठीक है, पीछे की तरफ आ रहा है। अगर यूँ देखा जाए तो ये पीछे की तरफ आ, तो अब वॉल्यूम डिक्रीज़ होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो दिस इज़ द सिस्टोलिक इंजेक्शन। सिस्टोलिक प्रेशर इंक्रीज़ करवा रहे हैं और इजेक्शन टाइम। हमने कहा था कि जब वेल्व्स के ओपनिंग पे ना कभी भी हार्ट साउंड प्रोड्यूस नहीं हो सकते, तो हम कभी भी यहाँ पर ये नहीं लिखेंगे कि यहाँ पर सेकेंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा, ठीक है। और फिर उसके बाद एक पॉइंट पे आते हैं कि उसका प्रेशर वापस डिक्रीज़ होना स्टार्ट होगा, ठीक है। और देन अब उसके बाद ये जो टाइम है सिस्टोलिक इजेक्शन टाइम, सेकंड पार्ट, इस टाइम पे क्या होगा कि वॉल्यूम डिक्रीज़ हो रही है, प्रेशर पहले थोड़ा से फर्स्ट हाफ तक इंक्रीज देन डिक्रीज़ होना स्टार्ट होगा। अब इस टाइम पे वेल्व एओर्टिक वेल्व की ओपनिंग एंड माइट्रल वो इस टाइम में, इस पीरियड ऑफ टाइम में एओर्टिक वेल्व की क्लोजिंग स्टार्ट हो जाती है। और जब एओर्टिक वेल्व क्लोज्ड होंगे तब साउंड प्रोड्यूस होते हैं। वेल्व क्लोज होते हैं, साउंड प्रोड्यूस होंगे, तब हम कहेंगे कि यहाँ पर S2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस होंगे। अब ये जो है ना एओर्टिक और पल्मोनरी वेल्व क्लोज होंगे तो S2 हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा। और इस टाइम पे ये होगा कि पेशेंट के इसके बाद जो है ना, अब हमारे वेंट्रिकल्स जो हैं वो दोबारा रिलैक्स होना स्टार्ट होंगे, तो उसमें प्रेशर डिक्रीज़ होना स्टार्ट होगा, नीचे की तरफ आ रहे हैं ना, दिस इज़ गोइंग डाउनवर्ड, सो इट मीन्स द प्रेशर डिक्रीजेज बट वॉल्यूम रिमेन्स सेम। सो इस फेज़ को हम कहेंगे आइसोयोटिक वेल्व से ब्लड फ्लो रश करके स्टार्ट हो जाएंगे, निकलना स्टार्ट हो जाएंगे, एओर्टिक वेल्व ओपनिंग हो गई है। फिर उसके बाद इसमें वॉल्यूम डिक्रीज़ हो रहा है, वॉल्यूम डिक्रीज़ होना स्टार्ट हो गया, प्रेशर में अभी भी कॉन्ट्रैक्शन हो रही है। फिर उसके बाद आ जाते हैं, एक पॉइंट आ जाते हैं जिसमें एओर्टिक वेल्व क्लोज होना स्टार्ट हो जाएंगे, एओर्टिक वेल्व क्लोज, क्योंकि आयोटा में प्रेशर इनफ प्रोड्यूस हो गया है, ठीक है। enough pressure is produced in aorta, so it closes by backflow of some of the blood, it closes the aortic valve and S2 heart sound produces. And this isovolumetric relaxation started of the ventricles, period between the aortic valve closure and mitral valve opening. इस टाइम पे isovolumetric relaxation start होंगे।
इसके बाद नेक्स्ट जो है ना वो हमारे पास है आइसोवोलेमेट्रिक रिलैक्सेशन के बाद माइट्रल वेल्व्स जो है ना वो ओपन होंगे इस पॉइंट पे। वेल्व्स की ओपनिंग माइट्रल और पल्मोनरी ट्राइकस्पिड वेल्व ओपनिंग हो गया। ओपनिंग पे कभी भी हार्ट साउंड प्रोड्यूस नहीं होती, तो वी नेवर राइट S3 हार्ट साउंड। लेकिन रिलैक्सेशन के बाद जैसे ही माइट्रल वेल्व ओपन होंगे तो रैपिड जो है फिलिंग फेज स्टार्ट होगा। दिस इज़ द रैपिड फिलिंग फेज, जिसमें क्या होंगे वॉल्यूम वापस इंक्रीज़ होना स्टार्ट हो गया। सही, वॉल्यूम इंक्रीज़ हो रहा है तो ये इस साइड पे दिस इज़ द रैपिड फिलिंग फेज जस्ट आफ्टर द माइट्रल वेल्व ओपनिंग। सही, इस टाइम पे एक पॉइंट आता है, इस पॉइंट पे जिसमें आ जाते हैं कि वेंट्रिकल्स की इलास्टिक लिमिट रीच कर जाती है। फर्दर जो है इसमें ब्लड आना स्टार्ट होंगे और हार्ट जो है ना ये रिलैक्स होगा। देन इट रीचेज द डायस्ट्रिक लिमिट और जो रैपिड फिलिंग रशिंग ब्लड जो है ना उसको डीसेलरेट कर देते हैं सडनली बाय द इलास्टिक लिमिट ऑफ द वेंट्रिकल्स, सो इट प्रोड्यूसेस अ साउंड। ठीक है, और ये एपिक्स पे ज़्यादा अच्छे से सुनाई देता है। लेटरल डिक्यूबिटस पोजीशन पे, लेटरल पोजीशन पे हम पेशेंट को करेंगे तो ये ज़्यादा अच्छे सुनाई देंगे। तो दिस वन इज़ कॉल्ड S3 हार्ट साउंड। दिस S3 हार्ट साउंड जो है ये प्रोड्यूस होगा। इसकी मैं पैथोलॉजी और फिजियोलॉजिकल S3 हार्ट साउंड की प्रोडक्शन बताऊँगी कि कौन कौन से केसेस में होंगे। उसके बाद S3 इलास्टिक लिमिट रीच करने के बाद आहिस्ता आहिस्ता रिड्यूस फीलिंग स्टार्ट होगी। ये आहिस्ता आहिस्ता फिल होना स्टार्ट होंगे। ठीक है, रिड्यूस फीलिंग स्टार्ट होने के बाद माइट्रल वेल्व के जस्ट बिफोर क्लोजिंग दिस इज़ अर्ली डायस्टोल एंड दिस इज़ लेट डायस्टोल। लेट डायस्टोल जो है ना उसमें क्या हो जाता है कि लेट डायस्टोल के टाइम एट्रिया जो है ना वो कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं। हाई एट्रियल प्रेशर की वजह से एक साउंड प्रोड्यूस करेंगे। एट द एंड ऑफ दिस डायस्टोल, लेट डायस्टोल के टाइम पे इस पार्ट में ये वाले जो पार्ट है द रिचेस ऑफ दिस पार्ट, ठीक है, दिस इज़ द लेट डायस्टोल पार्ट। ठीक है, यहाँ पर एट्रियल प्रेशर इतना हाई हो जाता है कि इसमें यह है कि लेट डायस्टोल के बाद हाई एट्रियल प्रेशर प्रोड्यूसेस एंड दिस इज़ ऑल्सो जिसमें ये हो जाता है कि लेफ़्ट एट्रियम जो है वो पुश करते हैं ब्लड को अगेंस्ट द स्टिफ लेफ़्ट वेंट्रिकल। सही, सो हमने कर लिए थे S3 हार्ट साउंड हमने कर लिया और S2। फिर उसके बाद जो अब आ जाते हैं कि जो S2 हार्ट साउंड है ये तो प्रोड्यूस होते हैं, हमने यहाँ किया एट्रिक और पल्मोनरी वेल्व की क्लोजर की वजह से। तो S2 हार्ट साउंड की पैथोलॉजी करेंगे। पहले तो ये है कि दिस इस जो हमने S2 हार्ट साउंड किए थे तो ये हमें सुनाई देते थे S2 हार्ट साउंड। ठीक है, एंड ऑफ द डायस्टोल। ठीक है, सॉरी, दिस इज सिस्टोलिक पीरियड एंड दिस इज डायस्टोलिक पीरियड। और यहाँ से लेकर ये जो दो लाइन है, एक ये और एक ये इस सिस्टोलिक एंड दिस इज डायस्टोलिक पीरियड। ठीक है, और फिर उसके बाद आ जाते हैं हम S2 की स्प्लिटिंग करेंगे। ठीक है, अब S2 की जो स्प्लिटिंग है वो कैसे हम करेंगे। S2 की स्प्लिटिंग में 4 टाइप्स के होंगे। एक होगा वो वैसे नॉर्मल कंडीशन, एक तो हम फिजियोलॉजिकल कंडीशन करेंगे, उसमें भी फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग होगी। एक होगी वाइड स्प्लिटिंग और एक होगी फिक्स्ड स्प्लिटिंग एंड द लास्ट वन इज़ पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। अब जो है कि फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग, ठीक है, इसमें फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग में ये हो जाता है कि ड्यूरिंग फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग में अभी हमारे पास ये है रिब केज, उसके अंदर हमारे पास हार्ट पड़ा हुआ है एंड दिस इज़ इंफीरियर वेना केवा, दिस वन इज़ सुपीरियर वेना केवा। सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा से ब्लड